मैंने आपको बताया था लास्ट टाइम कि मैंने जब नारायण दोबारा कमिंग आना है तो मैंने इस होटल में लास्ट में स्टे करना है। ये होटल जो है ना बेसिक, अगर आप उस साइड से आते हैं ना, वो सामने से नारायण से अगर आप एंटर होते हैं तो आप सीधा आएंगे तो आपके लेफ़्ट साइड पे ना, ये लेफ़्ट साइड पे होटल आएगा, अल रहमान होटल। मज़े की बात ये कि यहाँ पे फैमिली माहौल है, कोई ऐसा सिस्टम नहीं कि आप परेशान हो। ये इसका कॉरिडोर है, देख सकते हैं आप, और इसके फ्लोर बने हुए हैं। फर्स्ट फ्लोर पे भी कमरे हैं, उनके कमरे बहुत लग्जरी हैं। और दूसरी बात ये कि आगे जब कमरे का रेंट 10,000 रुपये है, वो आपको इस वक्त दे रहे हैं 3500 में। तो आप आके विज़िट करें, फैमिली प्लान करें। अभी 2 महीने हैं, तो वैसे ही सितंबर के एंड में नारायण बंद हो जाएगा। देखिए हम मौसम आपके सामने देख सकते हैं आप, क्या ही मौसम है। तो आप लोग भी यहीं फैमिली ट्रिप करें।